क्या आपको अक्सर सिरदर्द, खांसी या गैस की समस्या होती है? या चेहरे पर बार बार पिंपल्स निकलते हैं? तो आज हम बताएंगे 5 ऐसे देसी घरेलू नुस्खे जो आपके किचन में ही मौजूद हैं, बिना साइड इफेक्ट और बिल्कुल असरदार। वीडियो को अंत तक जरूर देखें। 1. सिरदर्द, तुलसी की चाय। अगर सिरदर्द हो रहा है तो 4 से 5 तुलसी की पत्तियां 1 कप पानी में उबालें। चाहे तो थोड़ा सा शहद मिलाएं और गर्म गर्म पिएं। तुलसी की खुशबू और औषधीय गुण सिरदर्द को तुरंत राहत देते हैं। 2. खांसी, शहद और अदरक। खांसी से परेशान हैं? तो 1 चम्मच शहद में आधा चम्मच अदरक का रस मिलाएं और दिन में 2 से 3 बार लें। ये मिश्रण गले को आराम देता है और बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है। 3. गैस और पेट दर्द, अजवाइन प्लस काला नमक। पेट फूलना या गैस होना आम बात है। 1 चम्मच अजवाइन में चुटकी भर काला नमक मिलाएं और गुनगुने पानी से निगल लें। तुरंत आराम मिलेगा और पेट हल्का महसूस होगा। 4. चोट या सूजन, हल्दी और नारियल तेल। अगर कहीं सूजन, जलन या घाव हो गया है तो हल्दी और नारियल तेल मिलाकर पेस्ट बना लें और उस जगह लगाएं। हल्दी एंटीसेप्टिक है और नारियल तेल ठंडक देता है। 5. पिंपल्स और स्किन ग्लो, मुल्तानी मिट्टी प्लस गुलाब जल। चेहरे पर पिंपल्स या ऑयली स्किन हो तो मुल्तानी मिट्टी में गुलाब जल मिलाएं और फेस पैक लगाएं। 15 मिनट बाद ठंडे पानी से धो लें। हफ्ते में 2 बार लगाने से चेहरा चमकने लगेगा। तो दोस्तों, ये थे 5 आसान और असरदार घरेलू नुस्खे जो बिना दवा के राहत देंगे। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल हेल्थ इज वेल्थ को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले देसी हेल्थ टिप्स के साथ।